शेर राजा और सेबों का चोर। बंदर, गधा, खरगोश और शेर की भावनात्मक हिंदी नैतिक कहानी। घने जंगल के बीचों बीच एक सुंदर बाग था, जहां लाल लाल मीठे सेबों के पेड़ लगे थे। उन सेबों की खुशबू इतनी सुहानी थी कि दूर दूर से जानवर उन्हें देखने आते थे। उस बाग की देखभाल करता था एक मेहनती खरगोश, जिसका नाम था चिंकू। चिंकू सुबह से शाम तक पेड़ों को पानी देता, गिरे हुए पत्ते साफ करता और पूरे बाग को सुंदर बनाए रखता। उसका सबसे अच्छा दोस्त था भोला गधा, जो भले ही थोड़ा सीधा सादा था, लेकिन दिल का बहुत साफ था। पास ही पेड़ों पर रहता था मोटू बंदर, जो हर समय उछल कूद करता और सबकी खबर रखता था। और पूरे जंगल का राजा था शेर राजा शेर सिंह। सब जानवर शेर सिंह का बहुत सम्मान करते थे, क्योंकि वह न्यायप्रिय और बहादुर माना जाता था। लेकिन एक दिन कुछ अजीब हुआ। सुबह जब चिंकू खरगोश बाग में पहुंचा तो उसने देखा कि पेड़ों से कई पके हुए सेब गायब थे। चिंकू घबरा गया। अरे, ये कैसे हो गया? कल रात तो सारे सेब यहीं थे। वह दौड़ता हुआ भोला गधे के पास गया। भोला भाई, हमारे सेब कोई चुरा ले गया। भोला हैरान रह गया। क्या? लेकिन ऐसा कौन कर सकता है? तभी ऊपर से मोटू बंदर बोला, मैंने रात को किसी बड़े जानवर की परछाई देखी थी। बहुत बड़ा था। शायद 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 कौन? चिंकू ने पूछा। मोटू थोड़ा डर गया। मुझे लगा वो शेर राजा थे। यह सुनते ही दोनों के पैरों तले जमीन खिसक गई। शेर राजा? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, भोला बोला। लेकिन अगले दिन फिर सेब गायब हो गए। अब पूरा जंगल परेशान था। चिंकू की आंखों में आंसू आ गए। मैंने इतने प्यार से ये बाग संभाला, अगर ऐसे ही सेब चोरी होते रहे तो सब खत्म हो जाएगा। भोला ने उसका कंधा पकड़ा। सच्चाई सामने लानी होगी, चाहे जो हो। उस रात तीनों ने मिलकर चोर को पकड़ने की योजना बनाई। वे पेड़ों के पीछे छिप गए। रात गहरी हुई, चांद आसमान में चमक रहा था, और तभी झाड़ियों से एक विशाल परछाई निकली। धीरे धीरे वह सेब के पेड़ के पास आई। वो सच में शेर राजा शेर सिंह थे। तीनों जानवर दंग रह गए। शेर सिंह चुपचाप पेड़ से सेब तोड़ने लगे। तभी चिंकू बाहर आया। महाराज, आप? शेर सिंह रुक गए। उनके हाथ से एक सेब नीचे गिर गया। पूरा माहौल शांत हो गया। कुछ पल बाद शेर सिंह ने सिर झुका लिया। उनकी आंखों में शर्म थी। धीरे से बोले, हाँ, मैं ही चोर हूं। सब स्तब्ध रह गए। शेर सिंह की आवाज भारी हो गई। मेरी बूढ़ी माँ कई दिनों से बीमार है। वैद्य ने कहा था कि मीठे पके सेब खाने से उन्हें ताकत मिलेगी, लेकिन इस साल जंगल में कहीं अच्छे सेब नहीं थे। उन्होंने आंसू रोकते हुए कहा, मैं राजा हूं, मुझे मांगना चाहिए था, लेकिन मुझे शर्म आई। मैंने सोचा रात में चुपचाप ले जाऊंगा, किसी को पता नहीं चलेगा। चिंकू की आंखें भी नम हो गईं। भोला बोला, महाराज, माँ के लिए किया गया काम गलत नहीं, लेकिन चोरी हमेशा गलत होती है। मोटू बंदर ने कहा, अगर आप कहते तो हम खुद टोकरी भर सेब आपकी माँ के पास पहुंचा देते। शेर सिंह की आंखों से आंसू बह निकले। मैंने अपने अहंकार में गलती की, मुझे माफ कर दो। चिंकू मुस्कुराया। माफी गलती मानने वाले को मिल ही जाती है, महाराज। अगली सुबह पूरे जंगल के जानवर मिलकर शेर सिंह की मां के लिए ढेर सारे सेब, फल और दवाइयां लेकर गए। शेर सिंह की मां बहुत खुश हुईं। उन्होंने कहा, सच्चा राजा वही है जो अपनी गलती स्वीकार करे। उस दिन के बाद शेर सिंह और भी न्यायप्रिय बन गए, और चिंकू का बाग पहले से भी ज्यादा हरा भरा हो गया। पूरा जंगल फिर से खुशियों से भर गया। सीख: गलती करना बुरा नहीं, गलती छुपाना बुरा है। सच्चा इंसान वही है जो अपनी गलती स्वीकार करके उसे सुधार ले।